दोस्तों आज हम देखेंगे कि हम डिशवॉशर को रीसेट किस तरह कर सकते हैं। अगर हम कोई भी प्रोग्राम एक बार स्टार्ट कर देते हैं तो वो तब तक हमारा चेंज नहीं होता जब तक हम डिशवॉशर को रीसेट नहीं करते। तो चलिए आज देखते हैं कि हम इसको रीसेट कैसे कर सकते हैं। सबसे पहले आपने स्टार्ट वाले बटन को 3 सेकंड के लिए प्रेस करके रखना है। जब उसको प्रेस करके रखोगे तो उसमें 001 लिखा आ जाएगा, तो इसका मतलब वो रीसेट हो गया। फिर आपने उसको पावर ऑफ करनी है, देन पावर ऑन करनी है। उसके बाद आप प्रोग्राम कोई भी चेंज कर सकते हो।